Helix Information Technologies. ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਕੰਪਿਊਟਰ ਬਾਇੰਡ ਕਿਵੇਂ ਹੁੰਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਕੈਬਨਿਟ ਚਾਹੀਦੀ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਣੀਆਂ ਪਾਵਰ ਸਪਲਾਈ ਆ, ਆਪਣੀ SSD ਆ, ਆਪਣਾ ਫੈਨ ਹੈ ਜੋ ਕਿ ਆਪਣੇ ਮਦਰਬੋਰਡ 'ਤੇ ਲੱਗੂਗਾ, ਆਪਣਾ ਮਦਰਬੋਰਡ ਹੈਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਹੋਏਗਾ, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਫੈਨ ਲੱਗੇਗਾ, ਉਹ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗੇਗਾ, ਅਤੇ ਆਪਣੀ RAM ਹੈਗੀ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਚਲੋ ਆਪਾਂ ਅੱਗੋਂ ਹੁਣ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਬਾਇੰਡ ਕਰ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਏ ਨੇ ਵਾਇਰਸ, ਇਹ ਵਾਇਰ ਸਾਰੀ ਕੈਬਨਿਟ ਦੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਤਾਰਾਂ ਕਹਾਂਗੇ। ਇਹ ਆਪਣੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਆ ਗਈਆਂ, ਇਹ ਆਪਣੀ ਜਿਵੇਂ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀਆਂ ਪਾਵਰ ਬਟਨ, LED ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੇ ਜਦੋਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਔਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਗਦਾ ਇੰਡੀਕੇਟਰ ਵਗੈਰਾ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਆਡੀਓ ਅਤੇ ਆ USB ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀਆਂ ਵਾਇਰਸ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਹ ਪਾਵਰ ਸਪਲਾਈ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪਾਵਰ ਸਪਲਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਟ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਇੱਧਰਲਾ ਪਾਸਾ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰੱਖ ਕੇ ਪਾਵਰ ਸਪਲਾਈ ਨੂੰ ਲਗਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਇੱਧਰ ਆਪਣੇ ਲਿਖਿਆ ਆ ਜਾਏਗਾ ਜੋ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਕੰਪਨੀ ਦੀ ਫਰੰਟ ਟੈਕ ਹੈ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਪਨੀ ਦੀ ਜਾਂ ਬਰੋਨਿਕ ਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਸ਼ੋਅ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰਾਈਵਰਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, CD ਹੋਏਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹਰੇਕ ਮਦਰ ਬੋਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਲੇਗੀ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਮਦਰ ਬੋਰਡ ਦੇ ਜੋ ਹਾਰਡਵੇਅਰ ਲੱਗਾ ਉਹਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਡਰਾਈਵਰਸ ਆ ਉਹ ਇਸ CD ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਣੀ SATA ਕੇਬਲ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਆਪਣੀ SSD ਹਾਰਡ ਡਿਸਕ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ROM ਵਿੱਚ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਮਦਰ ਬੋਰਡ ਤੱਕ ਡਾਟਾ ਲਿਜਾਉਣ ਦੇ ਕੰਮ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਪੱਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨੂੰ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਗਾ, ਹੈ ਨਾ, ਆਹ ਪੱਤੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਂ ਬੈਕ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਮੋੜ ਲਾਂਗੇ। ਜਿਵੇਂ ਆਹ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਇੱਥੇ USB ਵਾਲਾ ਮਦਰ ਬੋਰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ USB ਦੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾ ਦਿੰਦਾ। ਆਹ ਹੁਣ ਕਈ ਸਿਸਟਮਾਂ 'ਤੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਿਸਟਮ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ PS2 ਦੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। PS2 ਕਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਮਾਊਸ ਕੀਬੋਰਡ ਜਿਹੜੇ ਗੋਲ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਹੁਣ ਕੀ ਹੈ ਹਰੇਕ ਦੇ ਵਿੱਚ USB ਵਾਲੇ ਹੀ ਆਉਣ ਲੱਗ ਗਏ ਸਲੋਟ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਆਹ ਗੋਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਹੈ ਨਾ, ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਚੋਰਸ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਇੱਥੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਏ। ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਸੁੱਟ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਿੱਚ ਪੈ ਜਾਏਗੀ। ਇਹਦਾ ਪਾਸਾ ਇੱਧਰਲਾ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਹੋਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਲਾ ਸਕਦੇ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਨੱਪ ਕੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਵਿੱਚ ਫਿੱਟ ਕਰ ਦਿੰਦੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਵਿੱਚ ਮਦਰਬੋਰਡ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਮਦਰਬੋਰਡ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੈਬਨਿਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਟ ਮਿਲਣਗੇ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਆਵਲੇ ਸਕਰਿਊ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗਾਂ ਨਟ ਆਪਾਂ ਕੱਸ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇੱਧਰ ਨਟ ਲਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਹੈ ਇੱਧਰ ਸਿਰੇ 'ਤੇ ਜਾਂ ਇੱਧਰ ਸਿਰੇ 'ਤੇ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉੱਥੇ ਇਸ ਨੂੰ ਕੱਸ ਕੇ ਆਪਦਾ ਜਗ੍ਹਾ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਟ ਕੱਸਣ ਨਾਲ। ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪਲਾਸ ਨਾਲ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੱਸ ਲੈਣਾ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਮਦਰਬੋਰਡ ਵਿੱਚ ਲਾਉਣਾ। ਇੱਥੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਮਦਰਬੋਰਡ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਪਲਾਸਟਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਲੇਟ ਹੋਏਗੀ। ਜੇ ਟੁੱਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲਾਵਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਰਿਪਲੇਸ ਲਈ ਵਾਪਸ ਭੇਜ ਦਾਂਗੇ ਜਾਂ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਕੀ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਫੈਨ ਕੱਸਾਂਗੇ ਪ੍ਰੋਸੈਸਰ ਲਗਾ ਕੇ, ਉਹ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ। ਮਦਰਬੋਰਡ ਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਸਿੱਧਾ ਆਪਾਂ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਥੱਲੇ
तारा वायरस वगैरह बाहर आई होंगी जे एक दूजे नाल टच भी कर जाते हैं, जिवें आ दोवें एक दूजे नाल टच कर जाते तो अपना मदरबोर्ड शॉर्ट होने के चांसेस रहते हैं। ये इस तरीके नाल आ जिहड़ा हैगा जैक अपन इस तरीके नाल नप के लॉक नूं खोल सकते हैं। अपने को आ गया, अपने उत्तों प्लास्टिक वाली जी पत्ती हैगी उतार के रख देंगे, पासे सुट भी सकते हैं। उस तो हम की अपने को प्रोसैसर, ठीक है, हूँ आप प्रोसैसर ये लगाना। प्रोसैसर आप खोलेंगे, जिस हिसाब नाल इत्थे टक उस हिसाब नाल सेम इधरली साइड भी होंगे आ, तो उवें ही आपां इत्थे रखना है। हुण आपां की करांगे, फैन लावांगे, तो फैन जो आप खोलेंगे वैसे मदरबोर्ड के इतने प्रोसैसर के उत्ते की लगती होंगी पेस्ट, जो अपने प्रोसैसर ठंडा रखने के काम आती है, तो अपने पहला तो ही फैन दे लगी होंगी, कदे भी इनू इस तरीके नाल नहीं पकड़ना, इतने हाथ नहीं लगाईदा, ठीक है। इस दे विच की हुंदा है, लोक हुंदे आ, हरेक फैन वक्रे वक्रे तरह के हुंदे, कोई स्क्रू वाला हुंदा, कोई किवें दा हुंदा, ठीक है। इहदे विच की आ, ये आप जो ये लगा के जो नपांगे तो वह इस तरीके एडजस्ट हो जाएगा। हुण आप नट लगावे, ठीक है। हुण आपां की लगावांगे, रैम, ठीक है। रैम तो पहला आप SSD कुछ भी लगा सकते, अपने को दो चीज़ां रह गईयां जिहड़ियां लाने वालियां, उस तो आप सारे वायरस ला देंगे, ठीक है। हुण आप SSD लावांगे, कैबनेट के वैसे इधर जगह होंगी है पर इस कैबनेट के नहीं हैगी, इस करके कैबनेट थोड़ा जिहा देख के लैनी है, ठीक है। हुण इहदे विच की आप इस जगह पर कसांगे कै अपनी SSD नूं, ते उह कसण वास्ते आपां नूं इहदा बैक साइड वाला ढक्कन भी खोलना। इनू ज़्यादा नहीं कसी का जोर नाल, क्योंकि जो आप ज़्यादा कसांगे कई बार ये जी जिद नट कसिंदा वह बाहर आ जाती है। आप इतने SSD दे विच लगा देंगे, हम आप साटा केबल लावांगे। ये साटा केबल इतने साटा 1, साटा 2, साटा 3, साटा 4, आप पहली साटा दे विच अपनी SSD लावांगे। ये उस तरीके ही अपन SSD जा अपनी जी भी रोम लानी है लानी चाहिए है, जिस हिसाब ना अपना सिस्टम है, जिमें विंडो चुकानी है तो वह हमेशा जी SSD जा हार्ड डिस्क विंडो चुकाना चाहते हो हमेशा साटा 1 च लगती है। इस तरीके आप इतने वायरस ला लिया, आप पहला भी ला के बाद भी SSD कर सकते, कोई उमें इशू नहीं है। चलो फाइनल हुण आपां पावर जिहड़ी मेन पावर जिहड़ी अपने मदरबोर्ड नूं पावर पहुंचाऊगी। इहदे विच की है, इत्थे अपने कोल जैक लाउण वास्ते हुंदा ते सेम ही इधरले पासे हुंदा गा लॉक, आपां नूं इह चीज़ देख के लगानी है जिधर लॉक है उधरली साइड ही आपां तार लगानी है। उस तो बाद अपनी दूसरी वायर आ गई, इनू भी आप उत्थे ही लॉक देख के उस हिसाब न लानी है, इधरले पास ही है यदा भी लॉक आप इतने लगाता। इस जगह पर दोवें केबल्स लग गई अपन इधर तो इधर, ठीक है। मोस्टली अपन सारिया तारा लग गई, हम अपन रह गए कैबनेट दारा लाने, ठीक है। कैबनेट दे तारा दे विच की है, जिवें हुण अपनी आ हुंदी आ रीस्टार्ट वाली, अपनों वैसे तां
मदरबोर्ड दे विच एक है ना डॉक्यूमेंटेशन वाली अपनी एक नोटबुक होंगी है छोटी जी जिस आप देख सकते हैं बट इतने नॉर्मली लिखा होता इतने आ USB वाली है तो USB वाली अपनी इतने लिखा होगा स्पैशल पढ़ लेना हरेक दे नाल ही इतने लिखा होगा FUSB ठीक है तो इधरले पास अपनी ऑडियो वाली हैगी इधर ऑडियो दी ला लेनी इनू आप इस तरीके खोल लेना इतों देखना इधर की है इधरले पास जिस हिसाब नाल उस हिसाब नाल अपन देख के लगाना तो इधर अपनी ऑडियो दी आ गई ठीक है तो आप इस तरीके इधर लग हूँ अपनिया रह गई आवाली वायर्स ठीक है इन्हों आप जो लिया चाहते आप थलो की भी लिया सकते हैं हूँ कि जिमें अपनी पावर की LED वाली है वो इधर लग जाएगी अपने F पैनल होंगे इतने लिखा होंगे F पैनल ये ठीक है इधर पिना दो पिना के अपन जोड़े पावर की LED है उरली है दो पिना नाल हार्ड डिस्क भी है तो इधरों अगो दो पिना जी पावर स्विच वाली तो पावर रीस्टार्ट वाली हूँ आप LED वाली लाती है जी पावर LED दी हूँ आप लावे हार्ड डिस्क वाली जी HDD LED वाली है वो आप इधरले पास ना ला देंगे उस तो रीस्टार्ट वाली है रीस्टार्ट वाली इतने नाल ही लग जाएगी इधरले पास उरले पास तो उस तो बाद पावर वाली है पावर वाली भी आप इधरले पास ला देंगे इस तरीके आप पिना दे अपन वायरस लगा देंगे तो हम फाइनली अपन सारिया वायरस लग गई ठीक है तो आप हम इन बस चला के देखना पावर केबल ला के जो भी करना इस तरीके आपका सिस्टम तैयार कर सकते हो कोई औखा भी नहीं है तुम आपका घर समान मंगा के ऑनलाइन समान मंगाना है ज अपने लोकल स्टोर तो जिम्मे तुम्हें सस्ता मिलता है तो समान लैके अपना ला सकते हो इस ढंग अपना सारा सिस्टम तैयार हो जाएगा हूँ अपनी सिर्फ एक की रह गई है रैम ठीक है रैम अपनी आप इस ढंग खोल के रैम को लगा सकते हैं ठीक है ये की है हूँ एक टक हों जिन्हों आप ध्यान दे के जिमें इधर रैम के उस हिसाब न होंगे इन्हें देख के लगाना होंगे ठीक है यदा इधरला हिस्सा उमें सेम है तो आप इस तरीके लगा दें बस साइडा तो आप थोड़ा जहा नपना तो आटोमैटिकली जोड़े लोग आ वो बिच फिक्स हो जाएंगे ठीक है इस तरीके सारा सिस्टम तैयार हो गया तो वायरस में आपका जो भी है इन्हों टेप के नाल किसी चीज़ के नाल एक साइड पर इकट्ठा कर लेना ता जो ये अपने फैन दे विच ना लगे फैन दे कोलो पासे कराए क्योंकि जे फैन ना लग दिया फैन अपना रुकदा अपने प्रोसैसर हीट हो जाएगा जिदे नाल अपना सिस्टम हैंग हो जाएगा या बंद हो जाएगा बस इनू आप टेप लगा के ते इनू फिर चला के देखांगे ये नॉर्मली चल जाए Felix Information Technologies.